हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल घरेलू नुस्खे फॉर यू। आजकल टाइम की शॉर्टेज के कारण हम माइक्रोवेव पे डिपेंड हैं। हमारा यह सोचना है कि माइक्रोवेव के बिना किचन अधूरा है। माइक्रोवेव स्टेटस सिंबल भी बन चुका है, लेकिन कभी आपने सोचा है कि यह माइक्रोवेव जिसको हम इतनी प्रेफरेंस देते हैं, यह कितनी बीमारियों को निमंत्रण देता है। आज की इस वीडियो में मैं आपसे माइक्रोवेव से होने वाले नुकसान के बारे में डिस्कस करूंगी। वीडियो शुरू करने से पहले मैं आपको बताना चाहूंगी, अगर आपने मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ कर लीजिए, ताकि आपको आगे आने वाली वीडियो की अपडेट्स मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, आइए जानते हैं माइक्रोवेव से होने वाले नुकसान। नंबर 1, जब हम माइक्रोवेव में हरी सब्जियों को गर्म करते हैं तो सब्जियों में प्रेजेंट विटामिन और मिनरल्स नष्ट हो जाते हैं। नंबर 2, गोभी, ब्रोकली, बीन्स को माइक्रोवेव में गर्म करने पर इनमें प्रेजेंट एंटीऑक्सीडेंट नष्ट हो जाते हैं। नंबर 3, माइक्रोवेव में हम खाना प्लास्टिक के बर्तनों में डालकर गर्म करते हैं। माइक्रोवेव के प्रभाव में प्लास्टिक के कंटेनर जहरीले पदार्थ रिलीज करते हैं जो कैंसर सेल्स को बढ़ावा देते हैं। नंबर 4, फिश लिवर में अनेक पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं। जब इन्हें माइक्रोवेव में गर्म किया जाता है तो इसमें प्रेजेंट विटामिन B12 नष्ट हो जाता है। नंबर 5, मेल और फीमेल अगर माइक्रोवेव में गर्म किया खाना खाते हैं तो उनमें हार्मोन इम्बैलेंस की प्रॉब्लम क्रिएट होने लगती है। नंबर 6, अगर कोई प्रेग्नेंट लेडी माइक्रोवेव में गर्म किए भोजन का सेवन करती है तो उसके आने वाले बच्चे के नर्वस सिस्टम, किडनी, लंग्स पर बुरा इफेक्ट पड़ता है। नंबर 7, माइक्रोवेव में गर्म किया खाना खाने से RBC डिक्रीज होने लगती है और WBC की संख्या बढ़ने लगती है। इससे कोलेस्ट्रॉल भी बढ़ने लगता है। नंबर 8, माइक्रोवेव इम्यून सिस्टम को वीक करता है। नंबर 9, माइक्रोवेव में गर्म किए खाने को खाने से धीरे धीरे मेमोरी लॉस होने लगती है। नंबर 10, अगर हम दूध और अनाज को माइक्रोवेव में गर्म करते हैं तो इसमें प्रेजेंट अमीनो एसिड नष्ट होकर कैंसर सेल पैदा करने वाले कारकों में बदल जाते हैं। फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी द्वारा दी गई यह जानकारी थोड़ी सी भी बेनिफिशियल लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए एंड कमेंट कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय यूट्यूब चैनल एंड बाय।